बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट स्पष्ट चिन्हित लघुचाप क्षेत्र में परिणत है लघुचाप ओडिशा को रेड अलर्ट सारा राज्य में सांघातिक बर्षिब तेज जाना क्यों सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन पाणीपाग को नहीं ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज स्पष्ट चिन्हित लघुचाप क्षेत्र में परिणत है लघुचाप उत्तर एवं संलग्न केन्द्रीय बंगोपसागर मध्यभाग रही लघुचाप क्षेत्र पश्चिम दिग को गति कर आज सकाळ 5:30 उत्तर पश्चिम एवं संलग्न केन्द्रीय बंगोपसागर उपर एक सुनिश्चित निम्नचाप क्षेत्र भाव में अवस्थित होइछे। तेज आहरी पश्चिम दिग को गति कर आगामी 24 घंटा मध्य दक्षिण ओडिशा उत्तर आंध्र प्रदेश उपकूल उत्तर पश्चिम एवं संलग्न पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर उपर एक डिप्रेशन रे परिणत होवार संभावना अधिक। यह 27 सेप्टेम्बर अर्थात आसंता काली सकाळे दक्षिण ओडिशा उत्तर आंध्र प्रदेश उपकूल अतिक्रम कर संभावना बहुत अधिक। उत्तर पश्चिम बंगोपसागर एवं पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर संलग्न अंचल दक्षिण ओडिशा उत्तर आंध्र प्रदेश उपकूल उपर रही अन्य उपर घूर्णिबल उपरोक्त प्रणाली सहित मिशिछि। उत्तर पश्चिम बंगोपसागर सक्रिय लघुचाप उत्तर ओडिशा संलग्न गांगेय पश्चिमबंग उपर रही दुर्बल होइछे। सेपटे आउ एक घूर्णिबल पूर्व केन्द्रीय और संलग्न उत्तर पूर्व बंगोपसागर सृष्टि होइछे। यह पश्चिम आड़ को गति करुछि। यार प्रभाव में उत्तर और केन्द्रीय बंगोपसागर में नूतन लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछे। लघुचाप अधिक बल गोटाई दक्षिण ओडिशा और उत्तर आंध्र प्रदेश उपकूल उत्तर पश्चिम और संलग्न पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर में अधिक घनीभूत होई आज अवपातर रूप नहीं। तेज आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र सूचना मुताबक उत्तर पश्चिम बंगोपसागर में सक्रिय लघुचाप उत्तर ओडिशा संलग्न गांगेय पश्चिमबंग उपर रही दुर्बल होइछे। सेपटे आउ एक घूर्णिबल पूर्व केन्द्र और संलग्न उत्तर पूर्व बंगोपसागर सृष्टि होइछे। यह पश्चिम आड़ को गति करिछि। यार प्रभाव में उत्तर और केन्द्रीय बंगोपसागर एक नूतन लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछे। लघुचाप अधिक बल गोटाई दक्षिण ओडिशा और उत्तर आंध्र प्रदेश उपकूल उत्तर पश्चिम और संलग्न पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर अधिक घनीभूत होई आज अवपातर रूप नहीं। परिणाम में कोरापुट और मालकानगिरी जिले में अति प्रबल वर्षा सहित दक्षिण ओडिशा अंतर्गत जिलागुड़िक प्रबल वर्षा संभावना रही पूर्वानुमान कर सेपटे संबलपुर में प्रबल वर्षा जनजीवन अस्तव्यस्त घरे पशिला पानी। संबलपुर सहर में 2 दिन धरी निरविच्छिन्न भाव प्रबल वर्षा उद्वेगजनक परिस्थिति सृष्टि करिछि। प्रबल वर्षा जोगु अनेक बस्ती अंचल जलमग्न हेबा सहित सहर एक प्रकार बात्या परिस्थिति सृष्टि होइछि। अनेक घर एवं दुकान में हठात पानी प्रवेश करने फल अनेक क्षयक्षति होइछि। फल सहर में जनजीवन अस्तव्यस्त हो पड़ा देखा मिली। अन्यपटे कोरापुट नवरंगपुर नूआपड़ा को ऑरेंज वार्निंग जारी होता बेले जोठारे प्रबल अति प्रबल वर्षा सहित घड़घड़ी एवं पवन वेग 40 ରୁ 60 किलोमीटर रही नहीं सूचना। तेज मालकानगिरी कंधमाल कलाहांडी रायगड़ा गंजाम गजपति बालेश्वर को येलो वार्निंग जारी होइछि। तेज मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गंजाम गजपति और नवरंगपुर में प्रबल वर्षा सहित 40 ରୁ 60 किलोमीटर वेगर पवन बहबार संभावना रही। उपकूल पश्चिम और अभ्यंतर ओडिशा वर्षा संभावना रही। तेज आज 28 सेप्टेम्बर मध्य बंगोपसागर और ओडिशा उपकूल में 35 ରୁ 60 किलोमीटर वेगर पवन बहबार संभावना रही मत्स्यजीवी को समुद्र मध्यक जावाक बारण कर।